क्या आपके घुटनों से कट की आवाज आती है? घुटनों से कट की आवाज आने को गाइस कहते हैं क्रेपिटस। अगर आपके घुटनों में किसी टाइप का पेन या स्वेलिंग है तो गाइस ये सीरियस इशू है। अगर कट की आवाज आती है तो ये नॉर्मल है। बेसिकली मैंने जैसे बताया कि इसको क्रेपिटस कहते हैं। जो आवाज आती है घुटनों के अंदर से वो कट की आवाज होती है। हमारे जॉइंट के बीच में ना एयर पॉकेट्स बन जाते हैं। तो जब भी हम लाइक दिस, अभी आपको साउंड सुनाई दी होगी, तो जैसे ही हम वो जॉइंट को ऊपर नीचे या मूव करते हैं तो वो कटक से आवाज आती है। तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। काफी सारे लोग इसमें डर जाते हैं कि हमारे घुटनों में से कट की आवाज आती है। तो आज मैं इस वीडियो में बता रहा हूं आपको। गाइस, अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस यानी कि गठिया है तो आपको घबराने की जरूरत है। बेसिकली वो पेन या बहुत ज्यादा स्वेलिंग होती है। अब काफी सारे लोग ना कट की आवाज से डर जाते हैं। तो उसके लिए सेम बिल्कुल सिंपल प्रिंसिपल, आप अगर अपनी डाइट में कोलेजन इंट्रोड्यूस करेंगे। बेसिकली कोलेजन होता है वो हमारे कार्टिलेज में फॉर्म होता है और करके एज वाइज वो धीरे धीरे डिक्रीज होता रहता है। तो अगर हम अपनी डाइट में कोलेजन फॉर्म करते हैं, मतलब इंक्रीज करते हैं, तो डेफिनेटली इस जो पेन है इससे काफी हद तक हम लोग निजात पा सकते हैं। अभी जो लोग वेजिटेरियन हैं उनके लिए बेस्ट सोर्सेज है जितने भी आप मिल्क प्रोडक्ट हैं वो आप इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। फिश ऑयल वो आप ले सकते हैं। जो लोग फिश ऑयल नहीं ले सकते उनके लिए बहुत अच्छे आप अपने सीड्स ले सकते हैं या ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। उससे भी काफी हद तक आपको अपना कोलेजन रिप्लेसमेंट करने में हेल्प मिलेगी। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, ब्रोकली, बीन्स, कैप्सिकम, ये अगर आप लेते हैं तो इससे भी आपको बहुत फर्क पड़ता है। अदरक, लहसुन या अजवाइन, ये भी अगर आप अपनी डाइट में इंट्रोड्यूस करते हैं तो इससे भी आपको काफी हेल्प मिलती है। बेसिकली एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है और इससे आपको काफी हद तक अपने पेन में रिलीफ मिलता है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस बताने वाला हूं कि आप कुछ एक बेसिक एक्सरसाइज करके अपने उस पेन को रिलीज कर सकते हैं। तो वीडियो में बने रहना।